सो हे गाइस, गुड मॉर्निंग, वेलकम बैक टू आवर चैनल सोनू ब्लॉग। एंड गाइस, आज मैं आप लोगों को अपना माइक का रिव्यू देने वाला हूं, जो कि यार हर ब्लॉगर का सपना होता है कि यार मेरे पास भी एक अच्छा सा माइक हो, अच्छा सा ट्राइपॉड हो, जिसकी मदद से मैं अच्छा से अच्छा ब्लॉग को शूट कर पाऊं और अपनी ऑडियंस को दिखा पाऊं। तो मैंने भी यही सोच के फ्लिपकार्ट से अपना माइक और अपना ट्राइपॉड को ऑर्डर कर दिया था, लेकिन मेरा यहाँ पर ट्राइपॉड बहुत पहले आ गया था, जिसका वीडियो मैंने अपने चैनल पे ऑलरेडी अपलोड कर दिया है और आप लोग यहाँ पर भी देख सकते हो, जो कि ये उलन जी का ट्राइपॉड है। लेकिन यहाँ पर मेरे साथ फ्लिपकार्ट ने थोड़ा सा स्कैम कर दिया। उन लोगों ने मुझे दिखाया था कि यहाँ पर माइक चेपने वाला होता है, लेकिन यहाँ पर कोई भी माइक चेपने वाला नहीं है, तो मुझे इसको चेंज करना पड़ेगा। जो कि यहाँ पर एक माइक चेपने वाला होता है, अगर आप लोग इसमें बोया M1 माइक को यहाँ पर फिट करोगे तो वो आराम से अटैच हो जाता है, जिसकी मदद से आप लोग बहुत ही इजीली बोया के M1 माइक को यहाँ पर अटैच कर सकते हो और ब्लॉग को कुछ इस टाइप से रिकॉर्ड कर सकते हो। लेकिन यहाँ पर कोई भी नहीं है, तो मुझे ये दूसरा चेंज करना पड़ेगा। एंड अभी जो आप लोग मेरा वॉइस सुन रहे हो ना, ये बोया का M1 माइक नहीं लगा है, इसीलिए आप लोगों को बहुत सारा नॉइस आ रहा होगा। बाहर से उधर काम चल रहा है, तो आप लोग बुरा मत मानना, यहाँ पर काम चल रहा है, तो पड़ोसी है तो उन लोगों को कुछ भी नहीं बोल सकते हैं। तो इसीलिए अभी मैं माइक लगा के भी आप लोगों को दिखाने वाला हूँ। एंड मेरा माइक आ चुका है, लेकिन मेरा माइक जैसे आया तो मुझे पता चला कि मेरा माइक तो वर्क ही नहीं कर रहा है। तब मुझे लगने लगा कि यार शायद से मुझे फ्लिपकार्ट ने डुप्लीकेट माइक दे दिया है, या फिर मेरे साथ बहुत बड़ा स्कैम हो चुका है। तो मैंने यहाँ पर रिटर्न करने की कोशिश की उस माइक को, लेकिन यहाँ पर मेरा रिटर्न ही नहीं हुआ। और कल जाके मैंने बहुत ज्यादा रिसर्च किया, मतलब रात के करीब 8 बजे से मैंने रिसर्च करना शुरू किया और करीब मुझे 12 या 1 बजे के बीच में मुझे पता चला कि यार ये माइक ऐसे वर्क करता है। कोई बोलता है यार कि ओपन कैमरा को डाउनलोड करो तब जाके आपका माइक वर्क करेगा, कोई बोलता है अपना मोबाइल का कवर हटा के वहां पर उस जैक को डाल के देखो तब जाके आपका माइक वर्क करता है, कोई बोलता है आप वीडियो में 1 मिनट तक लगातार बातें करते रहो और उसके बाद जो भी वॉइस रिकॉर्ड होता है वो अच्छे से वॉइस रिकॉर्ड होगा। मतलब मैंने हर चीज करके देखा, फिर भी मेरा यहाँ पर सॉल्व नहीं हुआ। और फाइनली जाके मेरे रात को 12:30 बजे एक शॉर्ट वीडियो मिलता है, जिसमें वो बंदा बताता है कि ऐसा ऐसा सेटिंग करो तो हो जाएगा। तो मैं आप लोगों को यहाँ पर सेटिंग भी दिखा दूंगा कौन सा सेटिंग करना है। सब लोग बोलते हैं कि एक्सटर्नल माइक पे क्लिक करो, लेकिन ये 5 नंबर वाला जो ऑप्शन है ना, इसमें अगर आप लोग लगाओगे तो आपका माइक वर्क करने लग जाएगा। अगर आप लोगों के पास भी है कोई सा भी बोया का माइक, तो आप लोग ये काम करके देखना, आपका माइक 100% वर्क करने लग जाएगा। सो अब चलिए मैं आप लोगों को अपना माइक दिखा देता हूं एंड मैं आप लोगों को अपना माइक का वॉइस क्वालिटी भी आप लोगों को सब कुछ सुना देता हूं और इसका प्राइस भी मैं आप लोगों को बता देता हूं। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो, सबसे पहले तो ये रहा पैकेजिंग, कुछ इस टाइप से पैकेज होकर आया था और इसके ऊपर ये रहा पैकेट जो कि फ्लिपकार्ट का है। ओके, यहाँ पर आप लोग देख सकते हो। एंड मैं इसको अभी कर देता हूँ साइड एंड इसको भी मैं अभी कर देता हूँ साइड। एंड यहाँ पर एक हमें जो कि यहाँ थैली मिलता है इसको क्या बोलते हैं आप लोग कमेंट में बताना। ओके, यहाँ पर बैग मिलता है छोटा सा बोया का। और ये रहा जो कि कैमरा में अगर आप लोग लगाओगे तो अगर आप लोगों के पास कोई भी गोप्रो सोप्रो कोई भी DSLR वगैरह है तो ये रहा केबल कैमरा का। बाकी मैंने यहाँ पर मोबाइल का जो भी होता है वो फिट करके रखा है, ये रहा। ओके, तो इसमें कुछ इस टाइप का आता है, ये देख सकते हो आप लोग। ये रहा माइक और यहाँ पर ये रहा जो कि ये कुछ इस टाइप से लगाओगे तो आप लोग यहाँ पर ट्राइपॉड पे आराम से सेट हो जाएगा और आप लोग भी सौरभ जोशी बन जाओगे। तो यहाँ पर कुछ इस टाइप का होता है, ये अगर आप लोग ऐसे लगाओगे तो यहाँ पर ऐसा होता है। ओके, तो बहुत ही अच्छा दिखता है, अगर मतलब प्रोफेशनल लगता है बहुत ज्यादा, अगर आप लोग मोबाइल में भी ब्लॉग करते हो तो। सो अभी मैं आप लोगों को इसका वॉइस क्वालिटी सुना देता हूँ किस टाइप का आ रहा है, बाकी अभी मैं यहाँ पर लगा के अभी जो आप लोग मेरा वॉइस सुन रहे हो ये आ रहा है बोया का MM1 माइक से। तो आप लोग खुद ही कमेंट करके बताना कि इसका वॉइस कैसा आ रहा है। बाकी मुझे तो अभी बिल्कुल भी पता नहीं चल रहा है, मुझे एडिटिंग करते टाइम इसका वॉइस का क्वालिटी पता चलेगा। बाकी मैंने सुबह रिकॉर्ड करके देखा तो काफी अच्छा वॉइस क्वालिटी आ रहा था एंड अभी आप लोगों को भी पता चल चुका होगा कि किस टाइप का आ रहा है। और अभी मैं थोड़ा सा मुंह इधर करके बात कर रहा हूँ, तो आप लोग खुद अंदाजा लगा सकते हो कि इसने वॉइस रिकॉर्ड करना कैप्चर करना शुरू किया नहीं किया। और मैं जैसे इधर मुंह लाता हूं तो आप लोग देख सकते हो अभी वॉइस रिकॉर्ड कर रहा होगा, शायद से आप लोगों को अच्छी तरीके से वॉइस आ रही होगी, क्योंकि ये काफी ज्यादा पॉपुलर माइक है। तो मैंने भी एक्सपेक्ट नहीं किया था पहले तो ये ऐसा काम करेगा, लेकिन अभी मुझे पता चल गया कि ये ऐसे काम करता है। तो फाइनली मेरे यहाँ पर काम करने लग गया है बोया का माइक, जो कि मैं काफी ज्यादा एक्साइटेड था सुबह से, मतलब रात से मैं एक्साइटेड था कि कब मेरा यहाँ पर माइक कब मेरा सुबह होगा और मैं कब मैं वीडियो बनाऊंगा। और भाई यहाँ पे बातें करते करते हमारा लाइट भी चला गया था और काफी टाइम वेट करने के बाद फाइनली लाइट आ चुका है। लेकिन कोई ना, आप लोगों ने इस माइक का वॉइस क्वालिटी सुन ही लिया कि ये माइक कितनी अच्छी तरीके से मेरी वॉइस को कैप्चर कर रहा था। बाकी अभी जो मैं आप लोगों से बातें कर रहा हूँ ये बिना माइक से मैं बातें कर रहा हूँ। यहाँ पर देख सकते हो मैंने केबल भी नहीं लगाया है और अभी जो ये शूट हो रही है जो कि मेरे एक्सटर्नल माइक से हो रही है, मोबाइल की माइक से, जो कैमरा में माइक होती है उसी माइक से हो रही है। ओके, कोई भी माइक नहीं है, बस सिंपल सा मोबाइल है और उसी से मेरी रिकॉर्ड हो रही है।
बाकी अगर मैं इसके प्राइस की बात करूं तो मुझे ये फ्लिपकार्ट से पड़ा है करीब करीब 1700 रुपए का। यहाँ पर मैं प्राइस लिस्ट लगा दूंगा, जैसे कि आप लोग यहाँ पर देख ही पा रहे होंगे अभी के टाइम पे। और आप लोग यहाँ पे ट्राइपॉड का भी प्राइस देख सकते हो, माइक का भी प्राइस देख सकते हो। सो अगर आप लोग लेना चाहते हो तो आप लोग बेफिक्र होकर इसे बाय कर सकते हो, अगर आप लोगों के पास बजट है तो। लेकिन अगर आप लोगों ने अभी अभी एक ब्लॉग चैनल को स्टार्ट किया है, आपका 1K सब्सक्राइबर भी नहीं हुआ है, तो आप लोग ये सब मंगा के कोई फायदा नहीं है। क्योंकि भाई पहले स्टार्ट तो करो। मैंने भी पहले ऐसे ही स्टार्ट किया था बिना माइक से ही, और काफी टाइम होने के बाद मैं माइक ले रहा हूं। मतलब आज मेरे यूट्यूब करियर में कम से कम 3 साल हो चुके हैं, फिर भी मैंने अच्छा से अच्छा माइक आज तक कभी भी बाय नहीं किया। पहली बार इसे बाय कर रहा हूँ 1700 रुपए में। बाकी मैंने इन सब में पैसा नहीं उड़ाया, क्योंकि भाई पहले स्टार्ट करना चाहिए लोगों को, मेहनत से ही लोग ग्रो होते हैं। अगर आप लोग अभी से ये माइक वगैरह ट्राइपॉड वगैरह अच्छे अच्छे लेने लग जाओगे तो कल से आपको भी लगेगा कि यार काश मेरे पास भी गोप्रो होता, काश मेरे पास भी डीएसएलआर होता। तब मतलब आप लोगों का मन उल्टा बढ़ते जाएगा और आप लोगों को ये सब करने का मन जाएगा, लेकिन आप लोगों को ब्लॉग करने का बिल्कुल भी मन नहीं जाएगा। तो आप लोग पहले तो स्टार्ट करो। तो मैं यही कहूंगा, अगर आप लोग भी मतलब ब्लॉग में अभी अभी आए हो तो यार पहले स्टार्ट करो। उसके बाद अगर आप लोगों को 1K सब्सक्राइबर हो जाए तो आप लोग बेफिक्र होकर मंगा सकते हो। सो आपको ये वीडियो कैसा लगा कमेंट करके जरूर से बताना। एंड कल से आप लोगों को शायद से कंटिन्यू मेरे चैनल पे ब्लॉग देखने को मिलेगी। सो अगर आप भी ब्लॉग में इंटरेस्टेड हो तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बाजू में नोटिफिकेशन बेल को ऑल पे सेट कर सकते हो। मैं मिलता हूँ आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो पे। आज के लिए इतना रहा, बाय।